बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंजॉय इन्फो। एसर का ये कंप्यूटर है, मिनी कंप्यूटर। प्रॉब्लम इसका ये है कि जब इसको ऑन करते हैं तो डिस्प्ले कोई नहीं इसका आ रहा। हमने इसका डिस्प्ले चेक करना है। सिस्टम को ब्लोर हमने कर लिया है। अगर आपके पास जो आपका कंप्यूटर है वो डिस्प्ले ना दे रहा हो, सबसे पहले आपने सिस्टम को ब्लोर करना है। इसका जो है हीट सिंक ये आपने उतार के साफ़ करना है। रैम इसकी आपने साफ़ करनी है, दोनों उतार के। ये सारा काम हमने कर लिया है, लेकिन सिस्टम जो है अभी डिस्प्ले नहीं दे रहा। तो अभी इसको हम 1 बाई 1 जो रैम है वो उतारेंगे, वो लगा के चेक करते हैं कि 2 रैम इस सिस्टम के अंदर लगी हुई हैं। डिस्प्ले की प्रॉब्लम चेक करने के लिए पहले एक रैम पे चलाएंगे। अगर एक रैम पे डिस्प्ले नहीं आता तो दूसरे पे चलाएंगे, ताकि रैम्स का भी कंफर्म हो जाए कि रैम की वजह से डिस्प्ले नहीं आ रहा है या बोर्ड की वजह से डिस्प्ले नहीं आ रहा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे जो भी न्यू आए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो आपको बर वक्त मिलता रहे। अभी सिस्टम का जो अडाप्टर का इसको अनप्लग कर देंगे और रैम जो है इसके ये उतारेंगे। रैम मैंने दोनों उतार दी हैं। अब सिंपल सिस्टम की पावर लगाएंगे और चेक ये करना है कि सिस्टम बीप दे रहा है कि नहीं। अगर सिस्टम बीप देता है तब आपका जो है बोर्ड ओके होगा। यहाँ पे सिस्टम हम ऑन करते हैं। ये रैम की बीप है कि सिस्टम के ऊपर रैम कोई नहीं इंस्टॉल। इसका मतलब कि आपका मदरबोर्ड जो है ओके है। अब इन से एक एक रैम करके लगा के सिस्टम को चेक करते हैं डिस्प्ले। अभी एक रैम लगा दी है, अडाप्टर लगा दिया है। और रैम जब भी आपने उतारनी है, कंप्यूटर की पावर केबल उतार के फिर आपने रैम उतारनी है और रैम लगानी है। क्योंकि अगर आप पावर लगी होगी सिस्टम के ऊपर रैम उतारते हैं या लगाते हैं, उसमें रैम ख़राब हो सकती है या रैम की स्लॉट जो है वो आपकी ख़राब हो जाएगी। पावर उतार के काम करना है। अभी सिस्टम को ऑन करते हैं। सिस्टम आपने देखा है कि बीप नहीं दी सिस्टम ने, और जो डिस्प्ले है वो भी बिल्कुल नहीं आया। तो इसमें अब जो दूसरी रैम है वो भी लगा के चेक करेंगे सेम इसी स्लॉट के ऊपर, ताकि कंफर्म हो जाए कि रैम का मसला है या स्लॉट का मसला है। अभी दूसरी रैम लगा दी है, इसके ऊपर चेक कर लेते हैं ऑन करके। ये सिस्टम ऑन किया है, ये रैम पे डिस्प्ले नहीं आया। अब दूसरी रैम पे चला के देखते हैं कि डिस्प्ले आता है या नहीं आता। यहाँ पे आप देखें कि इस रैम के ऊपर डिस्प्ले आ गया है। स्लॉट वही है, ठीक है, और डिस्प्ले आ गया हमारा। अब प्रॉब्लम ये क्या हुई कि ये जो रैम है ये ख़राब है, जिसकी वजह से डिस्प्ले नहीं आया। अब हमने 2 स्लॉट हैं तो वो भी दोनों चेक करनी है कि नेक्स्ट अगर दूसरे स्लॉट के ऊपर हम रैम लगाना चाहते हैं, क्या वो स्लॉट ठीक है। यही रैम जो है हम दूसरे स्लॉट पे लगा के भी इसका डिस्प्ले चेक करते हैं। अभी अब दूसरी स्लॉट के ऊपर हमने रैम लगा ली है और दूसरी स्लॉट भी बिल्कुल ओके है, डिस्प्ले हमारा आ गया है। बस इसकी प्रॉब्लम सिस्टम की ये है कि ये जो रैम है ये ख़राब है, इसकी वजह से सिस्टम का जो डिस्प्ले नहीं आ रहा। तो अगर आपके पास भी इस तरह का कोई मसला है तो वो आप 1 बाई 1 रैम जो है उतार के फिर डिस्प्ले चेक करेंगे। तो वीडियो मेरी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो आपको बर वक्त मिलता रहे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।